देखिए पावर स्टार पवन सिंग का एक ऐसा गाना जिस गाने का इंतिजार पवन सिंग जी के फैंस के साथ साथ पुरा भोचपूरी इंडस्टी कर रहा है जिस गाने का डमी तो यूटूब पे आ चुका है लेकिन इस गाने के फूल वीडियो सौंग के साथ ओफिसियल गाने को आप सब के बीच एक से दो दिनों के अंदर में रिलीज कर दिया जाएगा जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ पावर स्टार पवन सिंग का अपकमिंग सौंग लोई के टोई के बारे में लेकिन यहाँ पे सबसे बड़ी बात एह है कि लोई के टोई गाने को पवन सिंग के साथ सिल्पी राज के द्वारा गवाया गया था लेकिन यहाँ से सिल्पी कारण है तुझ इनके आवाज को हटाया गया है और सिल्पी राज के जगह इस गाने में किस female singer का आवाज दिया गया है सारी जनकारी आज के इस वीडियो में आप सबको देखने को मिलेगा देखिए सबसे पहले आप सबको पता दू कि पवन सिंग के साथ गाना गाना हर female singer का एक सपना होता है और पावाज स्टार पवन सिंग भोजपूरी एक ऐसे singer है जो हर छोटे से बड़े female singer को अपने गाने में मौका देते हैं और ऐसा नहीं है कि जो female singer trend कर रही है पवन सिंग उसी के साथ गाना गाते है पवन सिंग जी जिस गाने में जिस female singer का काम हो ता है जि से पहले इस गाने को फिमेल सिंगर के तोर पर सिलपी राज के द्वारा गवाया जाता है उसके बाद फिर यह गाना पवन सिंग के पास जाता है फिर पवन सिंग को इस गाने में सिलपी राज का वाज उतना सुट नहीं कर पाता जिसके कारण पवन सिंग इस गाने को फिमेल स लोई के टोई एक से दो दिनों के अंदर आप सब के वेचिस गाने को भी रिलीस कर दिया जाएगा सुभाई लोग ऐसा पहली बार नहीं हुआ है पिछले बार भी पुदीना टू गाने में अनुपमा चादो का आवाज सूट नहीं किया था जिसके कारण सिलपी राज से गवाद दिया गया तो ऐसा पवन सिंग जी के साथ होता रहता है पवन सिंग जी ऐसा बदलाव करते रह हैं तो यह कोई बड़ी बात नहीं है तो चलिए धन्यवाद